क्या आपने कभी सुना है कि हैदराबाद की शान चारमीनार को बाद ने छू लिया था? आज हम ले चलते हैं आपको 1908 के हैदराबाद में, जब एक रात ने पूरे शहर की जिंदगी बदल दी थी। 28 सितंबर 1908। वो रात एक आम रात नहीं थी। आसमान बिजली से चमक रहा था और बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही थी। 36 घंटे में 17 इंच से ज्यादा पानी बरस गया था और फिर मूसी नदी अपनी हद पार कर गई। सुबह होते होते हैदराबाद का बड़ा हिस्सा पानी में डूब गया था। 80,000 से ज्यादा घर बह गए। 15,000 से ज्यादा लोगों की जान चली गई। घंसी बाजार, अफजलगुंज, कोलसा वादी, हर गली हर माकन पानी में डूबा हुआ था। लेकिन क्या चारमीनार भी डूब गया था? नहीं। चारमीनार, जो उस तबाही के बिल्कुल पास था, वो खड़ा रहा। ना डूबा ना टूटा। चारमीनार बना रहा हैदराबाद की हिम्मत की निशानी। आज भी कुछ लोग फेक फोटोज शेयर करते हैं जिसमें चारमीनार पानी में दिखाई देता है, लेकिन वो सब एआई जनरेटेड या एडिटेड होते हैं। असली इतिहास में चारमीनार कभी बाद में नहीं डूबा। उस भयानक बात के बाद निज़ाम ने इंजीनियर सर एम विश्वेश्वरैया को बुलाया। उनकी मदद से बने थे हिमायत सागर और ओस्मान सागर। इन्हीं लकेस ने आगे जाके हैदराबाद को फ्यूचर फ्लड से बचाया। आज जो मॉडर्न ड्रेनेज सिस्टम है हैदराबाद का, उसकी शुरुआत हुई थी 1908 की बाद। अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, जहां हम लाते हैं आपके लिए हिस्ट्री के भूले बिसरे किस्से। चारमीनार सिर्फ एक इमारत नहीं, एक गवाही है उस वक्त की जब हैदराबाद टूटा नहीं बल्कि और मजबूत बना।